बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफा। आज रात और आने वाले 48 घंटों के दौरान मगरबी नए सिलसिले से बारिशें, बर्फबारी, गरज चमक या आलाबारी। कौन कौन से इलाकों में अपने इलाके का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट करें और वीडियो को लाजमी आखिर तक देखें। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मगरबी हवाओं का नया सिलसिला इस वक्त पूरी शिद्दत के साथ मुल्क में दाखिल हो चुका है, जिसके बाद इस वक्त कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में, पंजाब के अक्सर शहरों में, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान में मौसम अबरालूद है और बाज़ मकामात पर बारिश का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रात को बलूचिस्तान के भी मुख्तलिफ मकामात पर अच्छी बारिश और बर्फबारी देखने को मिली। आज रात से यह सिलसिला सिंध बलूचिस्तान से ख़त्म हो जाएगा। बाकी आने वाली 48 घंटों के दौरान गिलगित बिल्तिस्तान, कश्मीर, मरी, गिलियात, इस्लामाबाद, खिते पोटवार, सरगोदा, गुजरांवाला, लाहौर, साहिवाल, मुल्तान, फैसलाबाद, डेरा गाजी खान और भावलपुर डिवीज़न के अजला, जबकि पेशावर, हज़ारा, मालाकंड, मर्दान, कोहाट, पन्नू और डेरा इस्माइल खान डिवीज़न, चित्राल, दीर, सोवात, कालम, शिंगला, कोहिस्तान, पटग्राम, मानसर, एबटाबाद, मरी, गिलियात, वादी नीलम, बाग, हवेली और रावलाकोट, कराची, हैदराबाद, दादू, जैकाबाद, न्यू शोरो, फेरोज, कश्मीर, लारकाना, शेख बेनज़ीराबाद, मीरपुर खास और घोटकी में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ वक्फे वक्फे से बारिश मुतवक्की है। नोट फरमा ले, बारिशों के बाद सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा देखने को मिलेगी। दर्जे हरारत -डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर सकते हैं। मज़ीद वो होगा जो अल्लाह ताला चाहेगा। बहुत शुक्रिया।